नमस्कार दोस्तों, एकता समाचार में आप सभी का स्वागत है। डूंगरपुर और आसपास की खबरें देखने के लिए हमारे एकता समाचार को सब्सक्राइब कीजिए और देखते रहे एकता समाचार। हमसे जुड़ने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। धन्यवाद। क्या आप किसी भी कंपनी का मोबाइल खरीदना चाहते हैं? क्या आप भी अपने मोबाइल से संबंधित एक्सेसरीज खरीदना चाहते हैं? क्या आप भी अपना मोबाइल रिपेयर कराना चाहते हैं? तो पेश है आपके अपने शहर सागवाड़ा की भरोसेमंद शॉप आरबी मोबाइल वर्ल्ड। सभी कंपनियों के मोबाइल खरीदने, मोबाइल एक्सेसरीज और मोबाइल रिपेयरिंग करने के लिए आपके अपने शहर सागवाड़ा की भरोसेमंद शॉप आरबी मोबाइल वर्ल्ड। मैं राहुल कुमार सेवक आरबी मोबाइल सागवाड़ा की तरफ से एकता समाचार सागवाड़ा की तरफ से यह प्रेषित कर रहा हूँ कि हमारे यहाँ पर सभी प्रकार के कंपनी के मोबाइल उपलब्ध है, जैसे वीवो, ओप्पो, सैमसंग, नोकिया, माइक्रोमैक्स, आईफोन, एमआई, रियलमी सभी प्रकार के मोबाइल उचित भाव में यहाँ पर मिलते हैं तथा सभी प्रकार के मोबाइल यहाँ पर रिपेयर किए जाते हैं तथा इनकी एसेसरी भी यहाँ पर उपलब्ध है। बस हम यही चाहते हैं कि ग्राहक को अधिक से अधिक सुविधा मिले और जो भी मतलब उनका जैसे रिपेयर से लगाकर एसेसरी तक पूर्ण सुविधा इस मोबाइल की दुकान में मिल सके, इसलिए हमने एकता माध्यम के द्वारा इसको प्रेषित कर रहे हैं। धन्यवाद। हमारा पता है एम्बिशन क्लासेस के पास, एंटीक पॉइंट मेंस वेयर के सामने, रामटवाड़ा रोड, सागवाड़ा, जिला डूंगरपुर।